आज बताएंगे कि चार्जिंग पिन कैसे चेंज करते हैं। तो सबसे पहले जो माइक है, माइक के ऊपर सिल्वर फॉइल को या फिर सिल्वर टेप उसको चिपका देना है, जिससे जब चार्जिंग पिन को हम गर्म करेंगे सोल्डरिंग आयरन से या फिर हीट गन से, तो उसमें हीट ना जाए माइक में। इसीलिए माइक को सबसे पहले उसमें टेप चिपका देंगे सिल्वर फॉइल का। उसके बाद स्टैंड में अच्छे से उसको बिठा लेंगे। अब इसको चार्जिंग पिन लगाएंगे, जल्दी से बिठा लेते हैं। अब इसको हीट गन से हीट करेंगे, मतलब गर्म करेंगे, और फिर चार्जिंग पिन को निकाल देंगे। तो उससे पहले थोड़ा सा फ्लक्स डाल लेते हैं, जिससे सोल्डरिंग जल्दी से निकल जाए। अब इस अब इसको गर्म करेंगे धीरे धीरे, जल्दी से एक ही जगह पर गर्म करना नहीं है, सभी तरफ मतलब थोड़ा थोड़ा हिलाना है, जिससे सभी तरफ अच्छे से गर्म हो और चार्जिंग पिन जल्दी से निकल जाए। और बस ये निकल गया चार्जिंग पिन, निकल गया चार्जिंग पिन। इसको थोड़ा ब्रश से साफ कर लेंगे, और अब थोड़ा सा इसको डिसोल्डिंग वायर से जितना भी सबको अच्छे से साफ कर लेंगे। जल्दी से साफ कर लेते हैं। ये साफ हो गया, इसको थोड़ा ब्रश से क्लीन कर लेंगे। अब इसको एक नया पेन निकालेंगे, थोड़ा सा इसमें सोल्ड कर लेंगे ताकि अच्छे से बैठने जाए, सोल्ड हो जाए। और इसको चार्जिंग फ्लेक्स में थोड़ा सा प्लग डाल देंगे, और फिर इसको अच्छे से बिठा देंगे। ठीक से बैठ गया। थोड़ा सा सोल्डिंग कर लेंगे जिससे अच्छे से बैठ जाए और फिर अच्छे से मजबूत हो जाए। चारों तरफ थोड़ा थोड़ा सा सोल्डरिंग कर लेंगे, फिर उसको ही ढंग से थोड़ा सा गर्म करेंगे, फिर ये अच्छा से बैठ जाएगा और फिर ठीक से इसको बन जाएगा, चालू हो जाएगा। अब थोड़ा सा हीट गन से इसको हीट कर लेंगे ताकि ये ठीक से बैठ जाए और अच्छे से चले। और उनका जो टेम्परेचर है उसको 450 में रखना है ताकि ये जल्दी पिघल जाए, जल्दी गर्म होके शोल को जल्दी से पिघल दे। बस ये हो गया, इसको थोड़ा सा चिमटा से दबा लेते हैं, अपने जगह पर बैठ जाएगा। और क्या, बस हो गया। थोड़ा सा इसको ठंडा होने देते हैं, उसके बाद इसको चेक करेंगे सही से वोल्टेज आ रहा है या नहीं।
चार्जिंग पिन रेडी हो चुका है। इसको थोड़ा चेक करेंगे। थोड़ा थिनर डाल देंगे ताकि जल्दी ठंडा हो जाए, क्लीन भी हो जाए। और इसको अच्छे से चार्जिंग में चेक लगा के चेक कर लेते हैं वोल्टेज सही से आ रहा है या नहीं। इस मल्टीमीटर निकाल के चेक कर लेते हैं। और इसका जो रीडिंग है वो 3.5 से 5 वोल्ट तक जाना चाहिए, तभी ठीक है। और ये ठीक है, 5 वोल्ट वोल्टेज सही से आ रहे हैं। अब ये हमारा चार्जिंग पिन रेडी है। अब इसको मोबाइल में लगा देते हैं। इसी प्रकार की वीडियो मोबाइल रिपेयरिंग से देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक कर दें और बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि कोई भी नया वीडियो आए तो सबसे पहले आप ही तक पहुंचे।